एक जंगल के पास एक दयालु आदमी रहता था। हर दिन वह जंगल के जानवरों को खाना खिलाता था। एक दिन वह बीमार हो गया और जंगल नहीं जा पाया। तोते ने यह देखा और हिरण को बताया। दोनों ने मिलकर आदमी के खेत से फल लाकर उसके घर के पास रख दिए। जब आदमी ठीक हुआ तो उसने देखा कि जानवरों ने उसकी मदद की है। वह भावुक होकर बोला, सच्चे मित्र तो जानवर भी हो सकते हैं।